As a teacher, I know that until the soil is organic, nothing is 100% organic. Do we have any brand that is taking care from the roots? From the roots? Organic, organic, बहुत सुन रहे हैं. पर सही organic food होता क्या है? Yes, we know. Nature is the need of the hour. But who knows what is real organics and what is not? I want to give my family the best, the organic. But which brand is the real 100% organic? सब्जी खरीदने जा रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि आप जिसे सब्जी समझकर खरीद रहे हैं वो दरअसल जहर है। So my core vision is to save the soil, save the health. We are working towards saving the soil because the more chemical is been used into the soil. We are seeing that it is affecting the productivity of the soil also, and it is damaging the soil also. So our company vision, it's my vision that we want to work towards that, and we want to save the soil. एक दिन हमारे मैनेजर डॉक्टर धर्मेंद्र सिंह राजपूत जी ने मुझे बुलाया और कहा कि मुझे बहुत जल्दी 100% ऑर्गेनिक प्रोडक्ट की रेंज लॉन्च करनी है। ये सुन के मैं काफी सरप्राइज था। So organic for me journey started in 2018, and since 2018 I always had a wish that I want to get organic product to each kitchen, as we are doing from last past 30 years for our oil. I always had a thought that I want to take this organic product to the every kitchen of India. मैं धर्मेंद्र सिंह जी को पिछले 14 साल से जानता हूँ, तो अपने एक्सपीरियंस से मैं बिल्कुल आश्वस्त था कि अगर उन्होंने कहा है तो वो 100% कमिटेड है। During 2020, we all know we were going through a pandemic, and that was a time then I thought, like, why not I do exercise on my organic product? Because when I'm taking any product to the people of India, to the consumer, then I myself need to get satisfied that what product I'm giving is totally organic. एक दिन खंडेलवाल सर मेरे पास आए, उन्होंने मुझे बोला हरेश भाई अपने को 100% organic product supply करना है, उसके लिए अपने को जो एसेंशियल सर्टिफिकेशन चाहिए जो ऑर्गेनिक के लिए स्टैंडर्ड को मीट करते हैं, जैसे लाइक एनओपी है, एफएसएसआई है, आईएसओ है, तो ये टास्क मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग वॉज द सॉइल नीड टू बी ऑर्गेनिक एंड हाउ द सॉइल गेट्स ऑर्गेनिक। सो सॉइल गेट ऑर्गेनिक्स व्हेन यू यूज ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर एटलीस्ट फॉर 3 to 4 years। उसके बाद मैंने मेरी R&D टीम को बुलाया, उनके साथ हमने डिटेल में डिस्कशन किया और कंक्लूजन ये आया कि भी पहले हमको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर देना पड़ेगा। एंड दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड डिस्कसिंग विद फार्मर्स। सो फॉर फार्मर्स बेसिक इश्यू वाज द अवेलेबिलिटी ऑफ अ गुड ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर, एंड देन आई रियलाइज दैट कैस्टर बेस्ड प्रोडक्ट व्हाट वी आर डेवलपिंग फॉर इट्स अ बायो बेस्ड प्रोडक्ट एंड वी कैन डेवलप अ ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर फ्रॉम देयर ऑल्सो। एंड सो आई टोल्ड माई टीम दैट लेट्स वर्क ऑन टू द ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर एंड लेट्स गेट अ गुड ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर फॉर फार्मर्स। एंड आई वुड अप्रिशिएट माई टीम दैट वी गॉट अ वेरी गुड हाई नाइट्रोजन कंटेंट ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर। वी वेंट ट्रायल विद 100 ऑफ फार्मर्स and we told them that you do trial with our organic fertilizer, because farmers have this concept that if we use our organic fertilizer we'll get a 50% yield or 50% production. ye organic fertilizer agar aap apne farm mein use karte ho to aapko similar yield aur usse better yield aayega. and when they started working with our organic fertilizer they realized that the yield they are getting much much better than any other organic fertilizer they have used so far. So they found that there is a good company, authentic company who have come up with a very good organic fertilizer. तो उनकी दूसरी प्रॉब्लम थी कि इस प्रोड्यूस को खरीदेगा कौन? तो हमने फार्मर को एश्योरेंस किया कि हम आपके सारे प्रोडक्ट बायबैक गारंटी में ले लेंगे। When we started, there were 100 farmers, and with the 3 years of exercise, I can tell you very confidently that we are having 5 lakh farmers that are working with Gokul. सबसे बड़ा चैलेंज था कि हम इसको मार्केट कैसे करेंगे, ब्रांड का नाम क्या होगा, हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे। हमारे चेयरमैन
श्री बलवंत सिंह राजपूत जी से मेरा इस प्रोजेक्ट को लेकर डिस्कशन चल रहा था। उन्होंने बोला कि ये सही समय है इस काम को करने के लिए। वहीं से मुझे एक आइडिया आया कि हम अपने ब्रांड का नाम टाइम फॉर ऑर्गेनिक्स क्यों नहीं रखते। काफी चैलेंजेस थे सप्लाई चेन में प्रोडक्ट की क्वालिटी को लेके कि हम उसको कैसे इंश्योर करेंगे, क्योंकि धर्मेंद्र भाई का विजन है कि हमें 100% जेन्युइन ऑथेंटिक एंड फ्रेश प्रोडक्ट ही कस्टमर को सप्लाई करना है। उस ऑब्जेक्टिव के लिए हमने इंश्योर किया कि हम जो भी प्रोक्योरमेंट करेंगे वो 100% क्वालिटी चेक के बाद गुजरेगा। उसके अलावा अगर प्रोडक्ट पेरिसेबल है तो चाहे उसको हमें एयर कार्गो से मंगाना पड़े, बट हम उसकी फ्रेशनेस और क्वालिटी को लेके फुली कमिटेड रहेंगे और वही प्रोडक्ट कस्टमर को हम सप्लाई करेंगे। सब सैंपल हमारी लैब में आने के बाद हम लोगों ने उसको टेस्टिंग किए एज वेल हमने आउटसाइड लेबोरेटरी में टेस्टिंग किए। टेस्टिंग करने के बाद हमने जो पाया उसमें ये था कि भी हमारी जो प्रोडक्ट थी वो 100% ऑर्गेनिक थी और ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन के साथ मैच भी होती थी। मैं फिर धर्मेंद्र भाई के पास गया और मैंने कहा राइट नाउ वी आर रेडी, क्योंकि हमारा हेडक्वार्टर गुजरात में है तो हमने डिसाइड किया कि हमें एक साल के अंदर गुजरात में 50 स्टोर से शुरू करना है, जिसको हम अगले दो साल में ऑल ओवर इंडिया 300 स्टोर तक लेके जाएंगे। इसलिए हमने ऑर्गेनिक स्टोर को इस तरह से डिजाइन किया है कि वो केवल बेचने के लिए स्टोर नहीं है। वी आर नॉट सेलिंग द ऑर्गेनिक, वी वॉन्ट कि कस्टमर आए और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को पहले फील करें। Now we are saying also that since last few years and our Prime Minister is also working towards that, and they are even encouraging farmers to use the organic fertilizer, and I see the support of government towards the farmer. So it's our core responsibility as a corporate also that we also joined with the government in that moment towards making India a organic, because we truly believe that it's time for organic. इसी के साथ हमने जो जर्नी 3 साल पहले शुरू की थी उसको हम अपने कस्टमर के साथ आगे बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि दिस इज टाइम फॉर ऑर्गेनिक्स।